तो जे आर आता मागे घेण्यात आला खरं म्हटलं तर महाराष्ट्रातील सर्व जनतेला मी शुभेच्छा देतो मराठी भाषा ही फक्त भाषा नसून ज्ञानाचा एक अथंगाचा स्रोत आहे ज्या पद्धतीने गुजरात या राज्यामध्ये गुजराती ही भाषा जास्त प्रमाणात बोलली जाते जास्त प्रमाणात बोलली जाते तामिळनाडू या राज्यामध्ये तामिळ या भाषेला सर्वात जास्त प्राधान्य दिलं जातं त्याच पद्धतीने महाराष्ट्र राज्यामध्ये देखील मराठी भाषा ही येणं खूप गरजेचं आहे ज्या पद्धतीने पंजाब या राज्यामध्ये पंजाबी भाषेला जास्त प्राधान्य दिलं जातं त्याच पद्धतीने महाराष्ट्र राज्यामध्ये देखील मराठी भाषेला सर्वात जास्त प्राधान्य देणं गरजेचं आहे ज्या वेळेस आपण महारा मराठी या भाषेतून बोलतो त्यावेळेस आपली ही नाळ महाराष्ट्राशी आणि महान अशा या राष्ट्राशी जोडली जाते मराठी भाषा खरं म्हटलं तर शेवटी आपण महाराष्ट्र राज्यामध्ये राहतो आणि मराठी भाषा ही येणं हे ये खूप गरजेचं आहे निश्चितच ज्या व्यक्तींना मराठी भाषा येत नसेल त्यांनी मराठी भाषा ही शिकण्या शिकण्याची प प्रयत्न करावं शेवटी एवढंच बोलेल की लाभले आम्मांचं भाग्य बोलो तो मराठी धर्मपंत जात एक जाण तो मराठी धन्यवाद देखिए इस मराठी भाषा के विवाद में मराठवाडे में कितना असर गिरेंगे आपने पूछा को कोई को, कोई भी इसके अंदर फर्क नहीं गिरने वाला है क्योंकि हम जो है तो सब सब समाज के लोग जो है तो हिंदी और मराठी के जो तो है तो बोलते हैं और इसके अंदर कोई फर्क नहीं गिरने वाला है मराठवाडे में राज ठाकरे उद्धव ठाकरे आप एक साथ में आए हुए तो इस आने वाले महानगर पालिका में ये मुद्दा उठाया जा रहा है तो आप क्या कहेंगे इसके ऊपर यह ठिकाने सर्वप्रथम माला की उद्धव साहिबानी राज साहेब या मराठी भाषेसाठी एक आली पहिलेही एक होते परंतु पहिली ते पाचवीपर्यंत हिंदी भाषा ही हे केली ती परंतु या मोर्चाच्या उद्देशाने तसं त्यांनी ते कॅन्सल केले आणि या ठिकाणी दोघंही भाऊ या भाषेसाठी एका एका ठिकाणी एक आले त्याबद्दल दोघांचंही अभिनंदन स्टेट के जो लोक आहे यदी व महाराष्ट्रामध्ये राहणं चाहते है, तो उनको हिंदी हिंदीने आते तो हिंदी कंपल्सरी करण्याचं आपल्या मत नहीं कंपलसरी करना हिंदी ऐसा ज़रूरी नहीं है बल्कि महाराष्ट्र में रहना है तो अगर चाहे आपके पास में कोई मराठी ग्रेक आता है या कुछ सामान वगैरह लेने दुकानदार के पास में तो आपको थोड़ा बहुत मराठी आना चाहिए क्योंकि महाराष्ट्र की जो मातृभाषा है मराठी है तो पहली से जो तो लागू होती है हो स्कूल के अंदर और जो महाराष्ट्र गवर्नमेंट ने ये जो तिहार लाया था उसके जिहार के समर्थन में हम भी हैं तो हमारे पहले महाराष्ट्र महाराष्ट्र की राजभाषा का पहले दर्जा आना चाहिए बाद में हिंदी का हमको जो तो अभ्यास जो तो बाची के आगे हमको शिक्षण नहीं मिलता है महाराष्ट्र के अंदर तो ऐसा नहीं है कि जरूरी हिंदी भी आना चाहिए और मराठी भी आना आना चाहिए व्यापारी को लेकिन जो ग्राहक आता है महाराष्ट्र का और मराठी लोग आते हैं तो मराठी थोड़ी बहुत व्यापारों से सीखना चाहिए तो इसके ऊपर बंधन नहीं है लेकिन आपको महाराष्ट्र में रहना है तो मराठी का अवलोकन करना चाहिए और इस हिसाब से शिक्षण के माध्यम से जो पहली से महाराष्ट्र की गवर्नमेंट ने लागू कर रही थी जो पाई, मराठी पहली से तो ये पहली से मराठी लागू नहीं होनी चाहिए ऑलरेडी पच्चीस के आगे से हिंदी आए हिंदी होने के बावजूद आप मराठी लागू करते हैं पहली से तो ये मराठी महाराष्ट्र की राजभाषा नहीं है हिंदी हिंदी मराठी जो मराठी राजभाषा है महाराष्ट्र की है, और हिंदी आप पहली से लादना चाहते तो इसके समर्थन में हमारा महाराष्ट्र पूरा खड़े हुआ है लेकिन आप के आके हमारे हिंदी जो तो दबाव डालेंगे पहली से आप जो तो अवलोकन करो शिक्षण के अंदर प्रधान दे दो तो हमारा महाराष्ट्र नहीं महाराष्ट्र ये सहेंगा नहीं इस बात के ऊपर हम समर्थन नहीं देंगे गवर्नमेंट को हम इसका कंडेम करेंगे हाँ अगर चाहे बाहर के व्यापारी लोग गुजराती हो मराठी पंजाबी हो, हो राजस्थानी हो इनको हिंदी अगर चाहे आप इनके लिए यहाँ पे लादना चाहते हैं पहले से तो यहाँ पे आपका इनको फुल ज़रूरत नहीं चलाने की आपको ऑलरेडी हिंदी पहली बाची से आए आए और उसका तुमको अवलोकन करना पड़ेगा और उसके बाद में पहली से जो मराठी राजभाषा है ये मातृभाषा हमारी राजभाषा है और हम मराठी का अभिमान बाढ़ चुके और इसका हमको अवगर्व है ये चीज़ के ऊपर हम है, और मराठी जरूरी है या नहीं जरूरी अपना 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 अधिकार है हर एक को अपनी भाषा बोलने का धर्म अनुसार आचरण करना चाहिए और ठीक है आप अप अपने धर्म के अनुसार आचरण करते हैं राजभाषा का तो इसके ऊपर हमको कोई दुख नहीं है लेकिन मराठी के अंदर हिंदी लादना चाहते आप महाराष्ट्र के अंदर तो ये हम सहेंगे नहीं महाराष्ट्रीय लोग और इसका हम कंडेम करेंगे मराठी विवाद में मराठवाड़े में कितना असर गिरेगा इस मराठी विवाद के ऊपर मराठी भाषा ही आपली जन्मदाजाची भाषा आहे आपला जन्म झाल्यानंतर आपल्या तोंडून जो पहिला शब्द आला तो म्हणजे मराठी आला आपला जो पहिला संवाद झाला तो मराठी त्यामुळे मराठी मराठवाडाच मारत नाही महाराष्ट्र देशामध्ये दे सर्वसृष्ट अशी भाषा आहे कारण या भाषेमुळे अनेक संत कवी घडलेले आणि म्हणून दरवर्षी सत्तावीस फेब्रुवारी हा दिवस कवी विवाह शिरवारकर म्हणजेच आपले उष्माग्रज यांच्या जयंतीनिमित्त मराठी भाषेचा सन्मान हा दरवर्षी राखला जातो आणि म्हणूनच संत ज्ञानेश्वर जे मोठमोठ्या आपण संत होऊन गेले यांनी सुद्धा म्हटलेलं आहे की माझी मराठी